भाई ज्यादा चाहिए तो ज्यादा देना सीखो, हाथ खुला रखो बस। ऊपर वाला भी देखता है कि जिसको मैं देने वाला हूँ ये अपनी जेब में रखेगा या दूसरों में बांटने का दम रखता है। जब भी मिलता है भाई ज्यादा, नीयत से बरकत होती है। खुश रहने जिथे सानू रखे बादशाह